मुंडन हो रहा है अभी, इसके बाद इसका लसीदाना बटेगा। मुंडन बज रहे हैं 8:30 और हम लोग जा रहे हैं। खाओ कर रहा है कि लगिया बाबा था चड्डा देखिए देखा चट मार दिया है रंपस। और गाइस चेक करके बताना कि आवाज़ कैसा है, वीडियो कैसा है, क्योंकि आवाज़ बात। सो है गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू एपिसोड। गाइस देख सकते हैं हम लोग एक ही साइकिल से 3 लोग एपिसोड में बुलेट बना दिया है। देख लो भाई देख लो, चड्डा दिखा रहा है, चड्डा देखिए देखा चट मार दिया है रंपस। ना तो जा रहा है बेइज्जती कराने के लिए, साला इज्जत नहीं समझता है किसी का। देखते हैं क्या क्या होता है आगे, क्योंकि बने रहेगा इसके साथ। साइकिल पंचर और अगला एपिसोड देखने के लिए। पंचर हो गई कचर तो पक्का मारी हवा मालूम हो गया। हाथ तरीके भाई मत निकल यार, एक फाड़ दे गाड़ी कम सबसे वाला है ये सारे पिछड़वा थोड़े देर जाके नहीं फूट में झाड़ू होगा हमारा खाओ कर रहा है कि लगिया बाबा था गाइस इसका पिछवाड़ा एक लगिया बवा रहा है। सोफा पे देखिए ये बैठा है, सोफा बैठा है। दोस्तों देख सकते हैं इसका मुंडन हो रहा है अभी, इसके बाद इसका लसीदाना बटेगा। मुंडन का घबराने की कोई ज़रूरी नहीं है। अभी इसका मुंडन हो जाएगा। मुंडन करने वालों को सबसे पहले लसीदाना किया जाएगा, उसके यहाँ पर एक लौंडा बैठा है, इसका भी मुंडन होगा। यहाँ पर एक छोरा है, इसका भी होगा। किशमिश और इसके मुंडन में किशमिश बटेगा और बांटेंगे, मिक्सिंग कर दोनों बांटेगा किशमिश को मिक्सिंग करेगा। और तू का बटवा भैया चलाएगा, उसके बाद का बटवा तू हार्ड और स्पार्ट। सो हे गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू एपिसोड। गाइज आप सभी कैसे, उम्मीद करते हैं बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। और गाइज अभी के टाइम बज रहे हैं 8:30 और हम लोग जा रहे हैं 10 किलोमीटर के रेंज में। और गाइज मैंने अपना हेलमेट लेना भूल गया, जिसकी वजह से मेरा हेलमेट सेट नहीं हो पा रहा है कैमरा। तो गाइज किसी तरीके से मैनेज करना पड़ रहा है। और अभी तक हम लोग स्टार्ट कर दिए बाइक और जा रहे हैं, तो देखते हैं कैसा होता है आज का राइड। तो चलिए लेट्स गो टू स्टार्ट। चलाने वाला अभी नया लौंडा है गाइस, और प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इसके लिए हमको पीछे बैठकर कन्विंस करना पड़ रहा है इसको कि भाई थोड़ा संभाल कर चल। रास्ते बहुत रास्ता ही चल भाई। कर रहा हूँ और गाइस आज का नॉइस भी आ सकता है, क्योंकि टाइम है ना। और गाइस चेक करके बताना कि आवाज़ कैसा है, वीडियो कैसा है, क्योंकि आवाज़ बाकी मेरा पहले वाला प्रॉब्लम है सही तो नहीं पड़ेगा। और गाइस मेरा नॉइस बहुत ज़्यादा आ जा रहा है इस वीडियो में, क्योंकि गाइस मेरा जो हेलमेट है थोड़ा अच्छा नहीं है और उधर जो हवा लीक कर जा रहा है, जिसके कारण नॉइस आ जा रही है। तो गाइस अभी के टाइम मैंने ब्लॉगिंग स्टार्ट कर दिया यहाँ पे, और आज तक ब्लॉगिंग छोटे से मार्केट से हो रही है। और गाइस काफ़ी से साथियों के बीच में तो गाइस मेरा आवाज़ अभी क्लियर नहीं हो पा रहा है कि आवाज़ मेरा सही नहीं आ रहा है, तो इसके लिए वीडियो एंड तक बनाऊंगा। बाद में इसके लिए बहुत सारा मैंने टेक्निकल इशू लगा रहा है, जो कि मेरे हेलमेट का माइक में सेट नहीं कर पा रहा हूँ, तो उसके लिए मैं जुगाड़ और दिमाग लगा रहा हूँ। तो बहुत जल्द वो सही कर दूँगा, आप लोग बेचिंत रहिए। अभी मैंने जस्ट स्टार्ट किया, इसलिए उसका कैमरा जो कि उसका माइक होता है वो सेट सही जगह नहीं हो पा रहा है। जब तक सही जगह सेट नहीं हो पाएगा तब तक उसका वॉइस जो कि नॉइस उसका नहीं जाएगा। तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा एंटरटेनमेंट कीजिए, मैं उसको बहुत जल्द ठीक करने वाला हूँ। रोज़ रोज़ ट्राई कर रहा हूँ अलग अलग जगह कर। तो मिलते हैं न्यू एपिसोड में।